हेलो एवरीवन, वेलकम टू पंजाब आई क्यू। पंजाब आई क्यू की इस स्पैशल वीडियो के अज आप डिस्कस करांगे पी ट्रिपल एस पी कलर्क कम डाटा एंट्री ओपरेटर पेपर के लिए, जो अपने मोस्ट एक्सपैक्टेड क्वेश्चन सीरीज स्टार्ट की हुई है, उस सीरीज़ का सैट नंबर 2, जिस दे विच आपां 25 क्वेश्चन कवर करांगे डिटेल दे विच। इन्हां 25 क्वेश्चन दे विच तुहानू जीके, पंजाब जीके, करंट अफेयर्स, इंग्लिश, पंजाबी, कंप्यूटर, रीजनिंग ते मैथ तो क्वेश्चन देखने मिलेंगे इन्हां 25 क्वेश्चन दे विच। इस तो पहला इस सीरीज़ का सैट नंबर 1 आपां ने कवर किया सी, उस दे विच भी आपां ने 25 क्वेश्चन कवर किए सी डिटेल दे विच। यह है सैट नंबर 2 जो कि मैं थोड़े तक लैके आ रहा। मेरा नाम है मोहित गर्ग। सो आप इस वीडियो में स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। सब तो पहला क्वेश्चन देखो, हू अमंगस्ट द फॉलोइंग इज़ द फर्स्ट नॉन इंडियन टू रिसीव भारत रत्न अवार्ड। यानी इंडिया का जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है वह है भारत रत्न अवार्ड। आपां नूं पुछा गया है पहले नॉन इंडियन कौन सी, गैर भारती कौन सी जिन्हां दे द्वारा भारत रत्न अवार्ड है जिहड़ा ਉਹ ਰਿਸੀਵ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਨੈਲਸਨ ਮੰਡੇਲਾ ਸੀ, ਖਾਨ ਅਬਦੁਲ ਗਫਰ ਖਾਨ, ਮਦਰ ਟੈਰੇਸਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਜੁਬਿਨ ਮਹਿਤਾ। ਪਹਿਲੇ ਨੌਨ ਇੰਡੀਅਨ ਕੌਣ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਭਾਰਤ ਰਤਨ ਅਵਾਰਡ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰਿਸੀਵ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਖਾਨ ਅਬਦੁਲ ਗਫਰ ਖਾਨ। ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ ਸਹੀ ਉੱਤਰ ਹੈ ਆਪਣਾ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ, ਖਾਨ ਅਬਦੁਲ ਗਫਰ ਖਾਨ। ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਗੈਰ ਭਾਰਤੀ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹਾਈਐਸਟ ਸਿਵਿਲੀਅਨ ਅਵਾਰਡ ਹੈ ਭਾਰਤ ਰਤਨ ਅਵਾਰਡ ਉਹ ਰਿਸੀਵ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਸੀ? ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਸੀ। ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ ਸਹੀ ਉੱਤਰ ਬਣੇਗਾ ਆਪਣਾ ਖਾਨ ਅਬਦੁਲ ਗਫਰ ਖਾਨ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੂਸਰੇ ਭਾਰਤੀ ਕੌਣ ਸੀ? ਨੈਲਸਨ ਮੰਡੇਲਾ। ਇਹ ਸਾਊਥ ਅਫਰੀਕਾ ਤੋਂ ਸੀ, ਸਾਊਥ ਅਫਰੀਕਾ ਤੋਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਾਂ ਨੇ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਜੋ ਭਾਰਤ ਰਤਨ ਅਵਾਰਡ ਹੈ ਇਹ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਹਾਈਐਸਟ ਸਿਵਿਲੀਅਨ ਅਵਾਰਡ ਹੈ। 1954 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। 1954 ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਪਰਸਨਸ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਸੀ ਰਾਜਾ ਗੋਪਾਲਾਚਾਰੀ ਨੂੰ, ਸੀ ਰਾਜਾ ਗੋਪਾਲਚਾਰੀ, ਐੱਸ ਰਾਧਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਨ, ਸਰਵਪੱਲੀ ਰਾਧਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਨ, ਸਰਵਪੱਲੀ ਰਾਧਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਨ ਅਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸੀ ਵੀ ਰਮਨ, ਸੀ ਵੀ ਰਮਨ। ਇਹ ਤਿੰਨੋਂ ਪਰਸਨ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ 1954 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਭਾਰਤ ਰਤਨ ਅਵਾਰਡ ਨੂੰ, ਉਦੋਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ 1954 ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ ਸਹੀ ਉੱਤਰ ਹੈ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ, ਖਾਨ ਅਬਦੁਲ ਗਫਰ ਖਾਨ। ਹੂ ਅਮੰਗ ਦਾ ਫੋਲਿੰਗ ਪਲੇਡ ਅ ਡਿਸੀਜ਼ਿਵ ਰੋਲ ਇਨ ਇੰਟੀਗ੍ਰੇਟਿੰਗ ਦਾ ਪ੍ਰਿੰਸਲੀ ਸਟੇਟਸ ਆਫ ਇੰਡੀਆ। ਯਾਨੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿਸਦੇ ਦੁਆਰਾ ਡਿਸੀਜ਼ਿਵ ਜਿਹੜਾ ਰੋਲ ਹੈ ਉਹ ਪਲੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਜੋ ਪ੍ਰਿੰਸਲੀ ਸਟੇਟ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯੂਨਾਈਟ ਕਰਨ ਦਾ, ਇੰਟੀਗ੍ਰੇਟ ਕਰਨ ਦਾ, ਏਕੀਕਰਨ ਕਰਨ ਦਾ, ਇਕੱਠੇ ਕਰਨ ਦਾ। ਇਹ ਜੋ ਡਿਸੀਜ਼ਿਵ ਰੋਲ ਹੈ ਇਹ ਕਿਸਦਾ ਹੈ, ਕਿਸਦੇ ਦੁਆਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਪਲੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਇਹ ਜੋ ਰੋਲ ਹੈ? ਸੀ ਰਾਜਾ ਗੋਪਾਲਾਚਾਰੀ, ਬੀ ਆਰ ਅੰਬੇਦਕਰ, ਸਰਦਾਰ ਵੱਲਭ ਭਾਈ ਪਟੇਲ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ। ਇਹ ਸੀ ਸਰਦਾਰ ਵੱਲਭ ਭਾਈ ਪਟੇਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਜੋ ਪ੍ਰਿੰਸਲੀ ਸਟੇਟ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯੂਨਾਈਟ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ ਸਹੀ ਉੱਤਰ ਹੈ ਆਪਣਾ ਸਰਦਾਰ ਵੱਲਭ ਭਾਈ ਪਟੇਲ। ਔਰ ਜੋ ਸਰਦਾਰ ਵੱਲਭ ਭਾਈ ਪਟੇਲ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਇਰਨ ਮੈਨ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਇਰਨ ਮੈਨ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਰਦਾਰ ਵੱਲਭ ਭਾਈ ਪਟੇਲ ਨੂੰ। ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਨਮਦਿਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਰਦਾਰ ਵੱਲਭ ਭਾਈ ਪਟੇਲ ਜੀ ਦਾ, ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ 31 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ। ਅਤੇ 31 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਹਰ ਸਾਲ ਨੈਸ਼ਨਲ ਯੂਨਿਟੀ ਡੇ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਨੈਸ਼ਨਲ ਯੂਨਿਟੀ ਡੇ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਯੂਨਾਈਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਆ ਉਹ ਪਰਫੋਰਮ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ। ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ ਸਹੀ ਉੱਤਰ ਹੈ ਸਰਦਾਰ ਵੱਲਭ ਭਾਈ ਪਟੇਲ। ਵਿਚ ਆਫ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ ਪਲੇਸਿਸ ਇਜ਼ ਫੇਮਸ ਫੋਰ ਚਿਕੰਕਰੀ ਵਰਕ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ ਅ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਲ ਆਰਟ ਆਫ ਐਮਬਰਾਇਡਰੀ। ਯਾਨੀ ਕਿਹੜਾ ਪਲੇਸ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਰਕ ਹੈ ਚਿਕੰਕਰੀ ਵਰਕ? ਇਹ ਜੋ ਵਰਕ ਹੈ ਕਾਫੀ ਫੇਮਸ ਹੈ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਪਲੇਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇਹ ਇੱਕ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਲ ਆਰਟ ਐਮਬਰਾਇਡਰੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਲ ਆਰਟ ਹੈ ਕਿਸ ਦਾ? ਐਮਬਰਾਇਡਰੀ ਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਇਹ ਕਿਸ ਪਲੇਸ ਦਾ ਫੇਮਸ ਹੈ, ਕਿਸ ਪਲੇਸ ਦਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਚਿਕੰਕਰੀ ਵਰਕ, ਇਹ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਲਖਨਊ, ਹੈਦਰਾਬਾਦ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਚੇਨਈ? ਇਹ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਲਖਨਊ ਦਾ। ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ ਸਹੀ ਉੱਤਰ ਹੈ ਆਪਣਾ ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ, ਲਖਨਊ। ਵਿਚ ਆਫ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ ਸਟੇਟਸ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਇਨਕਲੂਡਿਡ ਇਨ ਦਾ 6th ਸ਼ਡਿਊਲ ਆਫ ਦਾ ਇੰਡੀਅਨ ਕੋਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ? ਜੋ ਇੰਡੀਅਨ ਕੋਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 6th ਸ਼ਡਿਊਲ ਹੈ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਟ ਹੈ ਉਹ ਇਨਕਲੂਡ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਗਈ?
जो सिक्स शड्यूल है इसके विच टोटल चार स्टेट्स ने जिहड़ियां वो इनकलूड कीतियां गईयां ने, ठीक है, असाम, त्रिपुरा, ठीक है, असाम, त्रिपुरा, मेघालय एंड मिजोरम। ठीक है, असाम हैगा, मेघालय भी हैगा, त्रिपुरा भी हैगा, बट मणिपुर नहीं हैगा, इस करके आंसर अपना बी बनूगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है अपना बी ऑप्शन, मणिपुर, असाम, मणिपुर, त्रिपुरा एंड मिजोरम। ठीक है, यह चार स्टेट्स ने जिन्हों सिक्स शड्यूल के जोड़ा शामिल किया गया है। ठीक है, असाम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम। असाम, त्रिपुरा, मेघालय ते मिजोरम, यह चार स्टेट्स ने जिहड़ियां यह मेंशन कीतियां गईयां ने, इनकलूड कीतियां गईयां ने, बट मणिपुर इनकलूड नहीं किया गया, इस करके आंसर अपना बी बन जूगा, मणिपुर। द लहिंदी डायलैक्ट ऑफ द पंजाबी इज सिचुएटेड इन द रीजन ऑफ, लहिंदी डायलैक्ट जो है पंजाबी दी, ठीक है, यह सिचुएटेड है किस रीजन दे विच, मुल्तान एंड जांग, माझा रीजन, जलंधर दुआब, या फिर लुधियाना एंड रोपड़। लहिंदी जो डायलैक्ट है पंजाबी का यह सिचुएटेड है कितने किस रीजन दे विच, इस रीजन का नाम है मुल्तान एंड जांग। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है अपना ए ऑप्शन, मुल्तान एंड जांग। हु गेव द स्लोगन इंडिया फॉर इंडियंस, किसके द्वारा स्लोगन दिता गया इंडिया फॉर इंडियंस, यह स्लोगन किसने दिता सीगा, महात्मा गांधी जी ने, राजा राम मोहन रॉय, दयानंद सरस्वती, या फिर स्वामी विवेकानंदा। इंडिया फॉर इंडियंस यह स्लोगन जो है यह किसके द्वारा दिता गया सी, यह दिता गया सी दयानंद सरस्वती जी के द्वारा। इसका जोड़ा सही उत्तर अपना वह है सी ऑप्शन, दयानंद सरस्वती जी। वट इज़ वर्मी कल्चर, वर्मी कल्चर की है, द साइंस ऑफ स्टडिंग वॉर्म्स, वॉर्म्स में स्टडी करना, किलिंग वॉर्म्स नू दी साइंस नू क्या जाता है, या फिर रेजिंग वॉर्म्स नू, या फिर स्नेक्स की स्टडी नू क्या जाता है वर्मी कल्चर। वर्मी कल्चर क्या जाता है जिस दे विच जो वॉर्म्स होंगे ने इन्हों नू रेज किया जाता है, इसकी साइंस नू आपां की बोलते हैं वर्मी कल्चर, द साइंस ऑफ रेजिंग वॉर्म्स यह बोलते हैं आपां वर्मी कल्चर नू। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है सी ऑप्शन, द साइंस ऑफ रेजिंग वॉर्म्स इज वर्मी कल्चर। उस तो बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 8th नंबर क्वेश्चन, रिसेंटली विच ऑफ द फॉलोइंग इंडियन नेवी शिप्स हैज़ बीन डीकमीशनड आफ्टर 36 ईयर्स ऑफ सर्विस, विच इज ऑल्सो द फस्ट इंडिजीनियस शिप ऑफ द इंडियन नेवी, यानी आपको पूछा गया इस क्वेश्चन के इंडियन नेवी की कौन सी शिप है जिसन 36 साल सर्विस देने तो बाद डीकमीशन कर दिता गया। ठीक है, यह पहली इंडिजीनियस शिप सी इंडियन नेवी की, इहदा नाम की है जिसनों रीसेंटली डीकमीशन किया गया 36 साल की सर्विस देने तो बाद, INS हिमगिरी, मगर, उदयगिरी, या फिर खंडेरी, इसका नाम की है, इसका नाम है INS मगर। INS मगर जो है इसनों 36 साल की सर्विस देने तो बाद डीकमीशन कर दिता गया, यह पहली इंडिजीनियस शिप सी इंडियन नेवी की। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है बी ऑप्शन, INS मगर। रिसेंटली हुआ मंगश द फॉलिंग हैज़ बन द लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स मैन ऑफ द ईयर 2023, यानी किसके द्वारा जितया गया है लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स मैन ऑफ द ईयर अवार्ड 2023 के लिए, किनू मिले है अवार्ड, किसने जितया, नीरज चोपड़ा, लियोनल मैसी, कार्लोज अल्कारेज, या फिर क्रिस्टियानो रोनाल्डो। इन्हों का नाम की है, इन्हों का नाम है लियोनल मैसी। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है अपना बी ऑप्शन, लियोनल मैसी। इन्हों लॉरियास दे द्वारा वर्ल्ड स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर डिक्लेयर किया गया 2023 साल के लिए। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है अपना बी ऑप्शन, लियोनल मेसी। रिसेंटली द 10th एडिशन ऑफ ज्वाइंट एक्सरसाइज खंजर 2023 वाज हेल्ड बिटवीन इंडिया एंड विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्रीज। रिसेंटली एक ज्वाइंट एक्सरसाइज हुई है खंजर 2023, यह जो एक्सरसाइज है यह 10वीं बार हुई है, 10वां एडिशन हुआ इसका, इस एक्सरसाइज का, यह जो एक्सरसाइज है इंडिया ते केड़े देश दे विचकार हुई है, तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान, आर्मेनिया, या फिर ईरान। इस देश का नाम की है, इसका नाम है किर्गिस्तान। इंडिया ते किर्गिस्तान दे विचकार ज्वाइंट जिहड़ी एक्सरसाइज है हुंदी है जिहदा नाम की है खंजर, यह 10वां एडिशन सी इस एक्सरसाइज का। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है अपना बी ऑप्शन, किर्गिस्तान। रिसेंटली विच ऑफ द फॉलोइंग कंपनीज हैज़ अनाउंसड द लॉन्च ऑफ GPT-4, किहड़ी कंपनी जिसने अनाउंस किया है यह GPT-4 जो है इसनों लॉन्च कर रही है, यह कंपनी यह GPT-4 लॉन्च करने के लिए अनाउंसमेंट की है इस कंपनी ने,
ठीक है, इस कंपनी का नाम की है IBM, ओपन AI, गूगल या फिर बेडू। यह जो कंपनी इसका नाम है OpenAI, OpenAI नाम की कंपनी है जी, इस दे द्वारा अनाउंस किया गया है। यह लॉन्च कर रही है GPT-4, इसका आंसर बनेगा ओपन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस OpenAI। उस तो बाद कंप्यूटर के क्वेश्चन देखो, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट आ MS ऑफिस पैकेज, इन्हों के केड़ा MS ऑफिस पैकेज नहीं है, फोटोशॉप, आउटलुक, पावर पॉइंट या फिर एक्सेस। MS ऑफिस पैकेज नहीं है, तो सब नो पता लग गया होगा, यदा आंसर बन जूगा फोटोशॉप। आउटलुक भी हैगा, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट भी, तो MS एक्सेस भी, यह भी हैगा, बट फोटोशॉप इस दे विच नहीं आता इस पैकेज दे विच, MS ऑफिस पैकेज दे विच, इस करके आंसर बनेगा अपना इस क्वेश्चन का ऑप्शन फोटोशॉप। अ सिम इन अ मोबाइल फोन स्टैंड्स फॉर, जो मोबाइल फोन दे विच आपां इंसर्ट करते हैं सिम, ठीक है, आपां नूं पूछा गया है इस यह की स्टैंड करता है, इसकी फुल फॉर्म की है, सबसक्राइबर इंटरनेट मॉड्यूल, सबसक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, सबसक्राइबर इंटरनेट मॉडल या फिर सबसक्राइबर आइडेंटिटी मेमोरी। इसकी जो फुल फॉर्म है वो है सबसक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है अपना बी ऑप्शन, सबसक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। विच ऑफ द फॉलोइंग इनपुट डिवाइस अलाउज कंप्यूटर यूजर्स टू इनपुट ऑडियो इन टू देयर कंप्यूटर्स, यानी आपां नूं पूछा गया है इस क्वेश्चन दे विच, इनपुट डिवाइस का नाम दसो कहिंदे, ठीक है, जो अलाउ करता है कंप्यूटर नूं टू इनपुट ऑडियो इन टू देयर कंप्यूटर्स। कंप्यूटर्स दे विच जो इनपुट है ऑडियो, ठीक है, यह डिवाइस, यह केड़ा डिवाइस है, इनपुट डिवाइस जिहड़ा यूज किया जाता है कंप्यूटर दे विच, जो इनपुट ऑडियो है वह इनसर्ट करन दे लई, वह इस कंप्यूटर दे विच जिहड़ा है इनकलूड करन दे लई केड़ा आपां इनपुट डिवाइस यूज करते हैं, कीबोर्ड, पंच कार्ड रीडर, माइक्रोफोन या फिर OMR। इसका नाम की है, इसका नाम है माइक्रोफोन, जो माइक्रोफोन है ये आप यूज करते हैं, ठीक है, अपने कंप्यूटर दे विच जो ऑडियो है वो रिकॉर्ड करन दे लई। इस क्वेश्चन आंसर बन जाएगा अपना माइक्रोफोन, थर्ड ऑप्शन। फिल इन द ब्लैंक्स विद द मोस्ट सूटेबल आर्टिकल्स, इस विच आपां ने मोस्ट सूटेबल जिहड़ा एप्रोप्रिएट आर्टिकल ने वो फिल करने ने। सब तो पहला राधा परफॉर्म्ड डैश एक्सपैरीमेंट, ठीक है, एक्सपैरीमेंट ये वोवल तो स्टार्ट हो रहा है एक्सपैरीमेंट, ठीक है, इस करके इतने वोवल आऊगा, ठीक है, तो आप की यूज़ कर सकते हैं राधा परफॉर्म्ड, ठीक है, इतने नौ आर्टिकल यूज़ किया, ठीक है, फस्ट नहीं ऑप्शन हो सकता अपना, ठीक है, 15 नंबर क्वेश्चन का। उस तो बाद नैक्सट की आ सकता है, इस दे विच आ सकता है एन राधा परफॉर्म्ड एन एक्सपैरीमेंट टू सी हाओ रस्ट फॉर्म्स, ठीक है, हाओ इतने अपन कोई आर्टिकल की जरूरत नहीं हैगी, ठीक है, यानी इतने द दे रखे तभी आंसर नहीं हो सकता, इतने ए दे रखे भी नहीं आंसर हो सकता, आंसर बन जाएगा सैकेंड ऑप्शन। इस क्वेश्चन आंसर है अपना सैकेंड ऑप्शन, राधा परफॉर्म्ड एन एक्सपैरीमेंट टू सी हाओ रस्ट फॉर्म्स ऑन अ मैटल लाइक आयरन, ठीक है, ठीक है, जो मेटल है आयरन, इस दे अगे आपां नूं कोई भी आर्टिकल लगाने की जरूरत नहीं है, इस करके आंसर बन जाएगा अपना सैकेंड ऑप्शन, ठीक है। राधा परफॉर्म्ड एन एक्सपैरीमेंट टू सी हाओ रस्ट फॉर्म्स ऑन अ मैटल लाइक आयरन, इस आंसर बनेगा सैकेंड ऑप्शन। सिलेक्ट द ऑप्शन दैट एक्सप्रैस द गिवन सेंटेंस इन रिपोर्टड स्पीच, इन्हां दे विचों किहड़ा एक्सप्रैस करता है रिपोर्टड स्पीच नूं, इस सेंटेंस नूं। प्रताप सेड टू रोज आई कैन नॉट अकंपनी यू टिल नैक्सट वीक, ठीक है, इसनों आपने जोड़ा है रिपोर्टड स्पीच के जोड़ा चेंज करना है, ठीक है। इस क्वेश्चन का जोड़ा सही उत्तर अपना इस 16 नंबर क्वेश्चन वो है फस्ट ऑप्शन, बाकी तुम रीड कर सकते हो सारे ऑप्शन, ठीक है। प्रताप सेड टू आपने कहा चेंज करता टोल्ड के, प्रताप टोल्ड रोज, ठीक है, कोमाज न हटा के आपने दैड यूज़ कर लिया, ठीक है, प्रताप यूज़ किया तो इतने ही यूज़ कर लिया, कैन नोट नूं आपने इस सैड के अकॉर्डिंग यानी पास्ट के अकॉर्डिंग कुड करता, कुड नोट आ गया, ठीक है, कंपनी, ठीक है। उस तो बाद हर टिल द फॉलोइंग वीक, नैक्सट वीक में आप फॉलोइंग वीक के जोड़ा है चेंज कर देंगे, यानी इस क्वेश्चन अपना आंसर जो बन जाएगा वो बन जाएगा फस्ट ऑप्शन, प्रताप टोल्ड रोज दैट ही कुड नोट अ कंपनी हर टिल द फॉलोइंग वीक, ठीक है, इस आंसर बन जाएगा फस्ट ऑप्शन। उस तो बाद नैक्सट क्वेश्चन देखो, रीजनिंग ते मैथ दे क्वेश्चन स्टार्ट होंदे ने अपने इत्थों। अ मैन वॉक्स 3 किलोमीटर टूवर्ड्स नॉर्थवर्ड्स, ठीक है, सब तो पहला डायरेक्शन ने जिहड़ियां नॉर्थ साउथ ईस्ट वैसट, ये चार डायरेक्शनज होंदियां ने अपनियां, ठीक है। 3 किलोमीटर जिहड़ा है एक मैन है जिहड़ा नॉर्थ की तरफ जा रहा है,
ਤਾਂ ਇੱਧਰ ਚਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿੰਨਾ 3 ਕਿਲੋਮੀਟਰ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨੇ ਲੈਫਟ ਟਰਨ ਲਿਆ ਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਚੱਲਿਆ 2, ਇਹਦਾ ਲੈਫਟ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਤਾਂ ਇੱਧਰ ਕਿੰਨਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਇਹ 2 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਚੱਲ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੈਫਟ ਟਰਨ ਫੇਰ ਲਿਆ, ਕਿੰਨਾ ਚੱਲਿਆ ਇਹ 3 ਕਿਲੋਮੀਟਰ। ਲੈਫਟ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਤਾਂ ਇੱਧਰ ਕਿੰਨਾ ਚੱਲਿਆ ਇਹ 3 ਕਿਲੋਮੀਟਰ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸਦੇ ਦੁਆਰਾ ਰਾਈਟ ਟਰਨ ਲਿਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਇਹ ਚੱਲਦਾ ਗਿਆ ਸਟ੍ਰੇਟ, ਸਿੱਧਾ ਚੱਲਦਾ ਗਿਆ ਰਾਈਟ ਟਰਨ ਲੈਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਇਸਦਾ ਰਾਈਟ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਹੋ ਜਾਊਗਾ? ਇੱਧਰ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਇੱਧਰ ਮੁੜਿਆ ਇਹ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਧਰ ਮੁੜਿਆ ਅਤੇ ਇਹ ਚੱਲਦਾ ਗਿਆ ਸਿੱਧਾ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ, ਇਨ ਵਿੱਚ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਹੀ ਵਾਕਿੰਗ ਨਾਓ, ਕਿਸ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ? ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਹੈ, ਇਹ ਵੈਸਟ ਹੈ, ਤਾਂ ਆਂਸਰ ਆਪਣਾ ਵੈਸਟ ਬਣ ਜੂਗਾ ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ। ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਂਸਰ ਹੈ ਆਪਣਾ ਵੀ ਆਪਸ਼ਨ ਵੈਸਟ। ਇਫ 15th of August 2018 ਫੈਲ ਔਨ ਵੈਡਨਸਡੇ, ਯਾਨੀ 15 August 2018 ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਆ, ਬੁੱਧਵਾਰ ਹੈ, ਵੈਡਨਸਡੇ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, 15 August 2015 ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਹੜਾ ਦਿਨ ਹੋਊਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਬੈਕ ਆਉਣਾ ਪਊਗਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ। ਤਾਂ ਇੱਥੇ 15 August 2017 ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਦਿਨ ਹੋਊਗਾ, ਇਦੋਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲਾ, ਯਾਨੀ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਸੇਮ ਡੇਟ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਿਛਲਾ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮੰਡੇ ਟਿਊਜ਼ਡੇ ਵੈਡਨਸਡੇ, ਯਾਨੀ ਇੱਥੇ ਟਿਊਜ਼ਡੇ ਆ ਜਾਊਗਾ ਆਪਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ 15 August 2016 ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਅਗਰ ਆਪਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ 15 August 2015 ਆਜੂਗਾ। ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੈ, ਲੀਪ ਈਅਰ ਆ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਲੀਪ ਈਅਰ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਾਲ ਇੱਕ ਦਿਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵੱਧ ਹੋਊਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਵੱਧ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ 2 ਮਾਈਨਸ ਕਰ ਦਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਟਿਊਜ਼ਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੰਡੇ, ਮੰਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੰਡੇ, ਇੱਥੇ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮਾਈਨਸ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ, ਸੰਡੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੰਡੇ ਤੋਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹੜਾ ਹੋ ਜਾਊਗਾ, ਸੈਟਰਡੇ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਯਾਨੀ ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਂਸਰ ਕੀ ਬਣ ਜੂਗਾ ਆਪਣਾ, ਸੈਟਰਡੇ। ਯਾਨੀ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ, 2017 ਤੱਕ ਗਏ ਆਪਾਂ ਨੇ ਮਾਈਨਸ 1 ਕਰਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ। 2016 ਤੱਕ ਗਏ ਤਾਂ ਮਾਈਨਸ 2 ਕਰਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਆਪਾਂ 2015 ਤੱਕ ਗਏ ਮਾਈਨਸ 1 ਕਰਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਂਸਰ ਕੀ ਬਣੂਗਾ ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ ਆਪਣਾ, ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਂਸਰ ਬਣੂਗਾ ਆਪਣਾ, ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਂਸਰ ਬਣੂਗਾ ਆਪਣਾ ਸੈਟਰਡੇ। ਵੈਸੇ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ 1 ਮਾਈਨਸ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ 15 August 2016 ਤੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। 15 August 2017 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 2016 ਤੱਕ ਜਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਫਰਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ 29 ਦਿਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਾਊਂਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ 1 ਮਾਈਨਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਇੱਥੇ 2 ਮਾਈਨਸ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ। ਯਾਨੀ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਟਿਊਜ਼ਡੇ ਹੈ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਮੰਡੇ ਹੋਊਗਾ, 15 August 2016 ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਦਿਨ ਹੋਊਗਾ, ਮੰਡੇ ਹੋਊਗਾ। ਬਟ 15 August 2015 ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਦਿਨ ਹੋਊਗਾ, ਸੈਟਰਡੇ ਹੋਊਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ 29 ਫਰਵਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਜੂਗੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਕਿਹੜਾ ਦਿਨ ਬਣਦਾ ਆਪਣਾ, ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਬਣਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਂਸਰ ਕੀ ਬਣੂਗਾ ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ, ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ ਸੈਟਰਡੇ, ਸ਼ਨੀਵਾਰ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦੇਖੋ, ਏ ਬੀ ਸੀ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ 12, 18, 24 ਅਤੇ 36 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਏ ਬੀ ਅਤੇ ਸੀ ਇਹ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨੂੰ 18, 24 ਅਤੇ 36 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਟੋਟਲ ਕੰਮ ਆਪਾਂ ਇਹਦਾ ਐਲਸੀਅਮ ਮੰਨ ਲੈਣਾ ਕਿੰਨਾ ਹੈ, 72। ਅਤੇ ਇਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, 4। ਬੀ ਕਿੰਨਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, 3। ਅਤੇ ਸੀ ਕਿੰਨਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, 2। 4 ਅਤੇ 3, 7 ਅਤੇ 2, 9। ਟੋਟਲ ਕਿੰਨਾ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ, 9 ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ 9 ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਅਗਰ ਇਹ ਡੇਲੀ ਤਿੰਨੋਂ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 9 ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਬਟ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਤਾ, ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਸੀ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਕੌਣ ਆਇਆ, ਸੀ ਆਇਆ ਕੰਮ ਕਰਨ। ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਕੌਣ ਆਇਆ, ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਆਇਆ ਕੌਣ, ਬੀ। ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਬੀ ਕੰਮ ਕਰਨ ਆਇਆ। ਤੀਜੇ ਦਿਨ ਕੌਣ ਕੰਮ ਕਰਨ ਆਇਆ, ਤੀਜੇ ਦਿਨ ਏ ਕੰਮ ਕਰਨ ਆਇਆ। ਸੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ, ਇਹਨੇ ਕਿੰਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ, 2 ਕੰਮ ਕੀਤੇ। ਬੀ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ, 3 ਕੰਮ ਕੀਤੇ। ਏ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ, 4 ਕੰਮ ਕੀਤੇ। ਯਾਨੀ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਏ, ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਸੀ ਆ, ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਆਇਆ ਸੀ, ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਬੀ ਆਇਆ ਅਤੇ ਤੀਜੇ ਦਿਨ ਏ ਆਇਆ। 2, 3, 4 ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਟੋਟਲ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਗਿਆ, 4 ਅਤੇ 3, 7 ਅਤੇ 2, 9। ਯਾਨੀ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ 3 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਕੰਮ ਕਰਤੇ, 9 ਕੰਮ ਕਰਤੇ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੀ ਆਪਾਂ ਅਗਰ ਐਵਰੇਜ ਕੱਢੀਏ ਤਾਂ ਕਿੰਨੇ ਕੰਮ ਹੋਣਗੇ, 3 ਕੰਮ ਹੋਣਗੇ। ਯਾਨੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਕੰਮ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ, 3 ਕੰਮ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਟੋਟਲ ਕੰਮ ਕਿੰਨਾ ਕਰਵਾਉਣਾ, 72। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ ਅਗਰ ਇਸ ਰੇਸ਼ੋ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਵੇ ਕੰਮ, ਠੀਕ ਹੈ। 72 ਕੰਮ ਨੇ ਟੋਟਲ, 3 ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਇਹ ਮਿਲ ਕੇ ਸਾਰੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਆਪਣਾ, 24 ਡੇਜ਼, ਯਾਨੀ 24 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਉਹ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਂਸਰ ਕੀ ਬਣ ਜੂਗਾ ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਦਾ, 24 ਡੇਜ਼, 24 ਦਿਨ। ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਇਸ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਂਸਰ ਬਣ ਜੂਗਾ ਆਪਣਾ, ਇਸ ਆਂਸਰ ਹੈ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ, 24 ਦਿਨ। ਅ ਮੈਨ ਸਪੈਂਡਸ 75% ਆਫ ਹਿਸ ਇਨਕਮ, ਯਾਨੀ ਇੱਕ ਪਰਸਨ ਹੈ ਜਿਸਦੀ ਇਨਕਮ ਮੰਨ ਲਓ 100 ਰੁਪਿਆ, ਐਕਸਪੈਂਡੀਚਰ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਸੇਵਿੰਗ ਆ ਜੂਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਮੈਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਹੈ 75% ਆਫ ਹਿਸ ਇਨਕਮ, ਯਾਨੀ 75% ਜੋ ਇਨਕਮ ਹੈ ਉਹ ਸਪੈਂਡ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਐਕਸਪੈਂਡੀਚਰ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਕਿੰਨਾ ਬਚ ਗਿਆ, 25 ਰੁਪਏ, ਤਾਂ 25 ਰੁਪਏ ਬਚ ਜਾਣਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਨਕਮ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ 20% ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋ ਗਈ, 100 ਤੋਂ ਕਿੰਨੀ ਹੋ ਗਈ, 120 ਹੋ ਗਈ। ਅਤੇ ਜੋ ਐਕਸਪੈਂਡੀਚਰ ਨੇ ਉਹ 10% ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋਏ,
तो यहाँ 10% कि आजगा 7.5, ठीक है 7.5 75 के 7.5 कि होगा 82.5, ठीक है 120 के 82.5 माइनस किया तो वैल्यू कि आ गई अपने को 37.5, ठीक है। यानी पहला यह 25 रुपये सेव करता सी, फिर 37 रुपये 50 पैसे सेव कर लग गया। यदि सेविंग कि इनक्रीज होगी, सेविंग कि इनक्रीज होगी 12.5 रुपये, ठीक है। तो पहला कि सेविंग सी 25 रुपये बटे 25 आ जाऊगा, अपन परसेंटेज के पूछा तो गुणा कर देंगे 100 के 12.5 डिवाइड कर देंगे, ये तो 2 तो कट जाऊगा, 2 × 1 = 2, 50 × 2 = 100, तो 50% इनक्रीज होगी सेविंग। यही पूछा गया से अपन क्वेश्चन अकॉर्डिंग। इस क्वेश्चन आंसर बन जाएगा फोर्थ ऑप्शन 50%। द एवरेज एज ऑफ क्लास इज 15.8 ईयर्स। जो एवरेज है कहते क्लास की कितनी है 15.8 ईयर है, ठीक है। बॉयज़ की कितनी है 16.4, तो गर्ल्स की कितनी है 15.4। तो अपन बॉयज़ से गर्ल्स का रेशो पूछा गया, ठीक है। बॉयज़ से गर्ल्स का रेशो पूछा गया अपन इस क्वेश्चन के विच, यानी बॉयज़ इतने लिख लो, इतने लिख लो गर्ल्स। तो इन्हों का सब तो पहला अपन कह रखा इन्होंने बॉयज़ कितने ने 16.5, तो गर्ल्स कितनियां ने 15.4। तो इन्हों का जो एवरेज है दोनों की वह कि 15.8, तो 15.8 बचाले आ जाऊगा। एलीगेशन मिक्स लगा दो, अपन बॉयज़ से गर्ल्स का रेशो पूछा गया, तो ये माइनस करेंगे 16.4 के 15.8, तो वैल्यू कि आ गई 0.6। 15.8 के 15.4 माइनस किया तो 0.4 आ गया, ठीक है। 0.2 कट्टांगे तो 2 × 2 = 4, 2 × 3 = 6, तो इतने रेशो कि आ गई अपने को 2:3 आ गई। यानी इस क्वेश्चन आंसर है अपना थर्ड सैकेंड ऑप्शन 2:3, इस आंसर है सैकेंड ऑप्शन बी ऑप्शन। हेठ लिखा विचों किस विच वर्णा वर्णवंड लगा मात्रावं ते लगा अक्षर के नियमों की व्याख्या की गई है। यानी इन्हां दे विचों किहड़े ऑप्शन दे विच किस ऑप्शन दे विच वर्णा वर्णवंड लगा मात्रावं ते लगा अक्षर के नियमों की जिहड़ी व्याख्या वह की गई है वर्णबोध दे विच, शब्दबोध, वाकबोध या फिर कोई नहीं, इन्हां दी व्याख्या जिहड़ी की गई है वह की गई है वर्णबोध दे विच। इस करके आंसर बनूगा इस क्वेश्चन अपना ए ऑप्शन वर्णबोध। जिन्हां धुनियां ते उच्चारण समय जीभ का पिछला हिस्सा कोमल तालू नाल लगे किहड़े व्यंजन होंदे हन, ठीक है। इन्हां धुनियां नूं उच्चारण समय जिहड़ा जीभ का पिछला हिस्सा हुंदा है यह कोमल तालू नाल लगदा है, यह किहड़े व्यंजन हुंदे ने, कंठी, नासकी, दोहंठी या फिर दंती, यह हुंदे ने कंठी। इस क्वेश्चन आंसर है अपना ए ऑप्शन कंठी। किहड़े किहड़े हुंदे ने कक्का, खक्खा, गग्गा, घग्गा, अइयां, ठीक है। यह पंज ने जिहड़े यह कंठी व्यंजन ने, इस आंसर बन जूगा अपना कंठी ए ऑप्शन। जिहड़े व्यंजनां दे उच्चारण समय ज़्यादा मात्रा विच साह बाहर निकले वह किहड़े व्यंजन हुंदे हन, ठीक है। एक तो घट निकलता हुंदा है जो साह दी मात्रा है, ठीक है। एक ज़्यादा साह दी मात्रा जिहड़ी आ बाहर निकलती है, तो जिहड़े घट निकलती है साह दी मात्रा तो उहनूं अल्प प्राण कहिंदे ने, जिहड़े वध निकलदी आ उहनूं महाप्राण कहा जाता है। वध निकलती है इत्थे ज़्यादा मात्रा विच साह बाहर निकलता, तो इत्थे किहड़ा होजूगा महाप्राण होजूगा। इस करके आंसर बन जूगा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन महाप्राण। दूजे ते चौथे व्यंजन जिहड़े वह हुंदे ने महाप्राण, दूजे ते चौथे व्यंजन जिहड़े वह हुंदे ने महाप्राण। किहड़े किहड़े खक्खा जिवें छच्छा, ठठा, थत्था, फफ्फा, ठीक है। तो जिवें कक्का हो गया, खक्खा हो गया, ठीक है, कक्का हो गया, इस तो बाद जिमें कक्का हो गया, ठीक है, कक्का, चच्चा, टैंका, यह सारे कि ने अल्प प्राण ने, इन तो अगले वाले जिहड़े यूज़ किए ने अपने वह की हो गए दूजे ते चौथे, किहड़े हो गए यह दूजे ते चौथे, खक्खा, छच्छा, ठठा, थत्था, फफ्फा, ये हो गए दूजे। तो चौथे किहड़े हो गए, घग्गा, झज्जा, ढड्डा, धद्दा, ते भब्बा, ठीक है। इस तरह जिमें गग्गा हो गया, ठीक है, जज्जा हो गया, पप्पा हो गया, ये सारे कि ने अल्प प्राण ने, ठीक है। अल्प प्राण भी 10 ने, तो महाप्राण भी 10 ने, ठीक है। बस यही याद रखना है, ज़्यादा मात्रा विच साधी मात्रा बाहर निकले तो महाप्राण, घट निकले तो अल्प प्राण। आंसर बनूगा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन महाप्राण। पंजाब कॉन्स्टिट्यूट्स हाउ मच परसेंट एरिया ऑफ द टोटल एरिया ऑफ इंडिया। यानी इंडिया का जो एरिया है उसके विचों जो पंजाब का एरिया है वह किन्ने परसेंट के विच आता है, ठीक है। यानी जिमें 100% एरिया है मान लो इंडिया का, इस दे विच किन्ने परसेंट एरिया पंजाब का है, 1.5%, 2.5, 3.5 या फिर 2.2, यह है 1.5
54% एग्जैक्ट, यानी इस क्वेश्चन आंसर बन जाएगा अपना 1.54, यानी 1.5 आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का। इस आंसर बन जाएगा फर्स्ट ऑप्शन ए ऑप्शन 1.5%। सो ये सी अपना सैट नंबर 2, जिस दे विच आपां ने 25 क्वेश्चन जिहड़े ओह कवर किए ने डिटेल दे विच। इस तों इलावा जिहड़े बच्चे पेपर दे लई सीरीयस ने, ठीक है, उन्हां दे लई साडे द्वारा जिहड़े MCQs ने प्रिपेयर किए गए ने बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटड, ठीक है, 5500 प्लस MCQs आउणगे। इस दे विच तुहानूं सारे जिहड़े डिटेल इत्थे दित्ती गई है, इंडियन GK दे 1500 क्वेश्चन, पंजाब GK दे 500, करंट अफेयर दे 1000 क्वेश्चन वीडियो सोल्यूशन नाल मिलेगा, क्वांट रीजनिंग ते DI दे 600 क्वेश्चन वीडियो सोल्यूशन नाल मिलेगा, ठीक है, कंप्यूटर दे 800 क्वेश्चन, इंग्लिश दे 300 ते पंजाबी दे भी 300 ते पंजाबी कंपलसरी दे 500 क्वेश्चन होणगे। इहनां दा वी नाल तुहानूं वीडियो जिहड़ी एक्सप्लेनेशन है ओह नाल ही दित्ती जाऊगी, ठीक है, इहनां MCQs दे विच। टोटल अगर आपां इहनां नूं मिला दईए तां आपणे कोल 5500 प्लस MCQs ने जिहड़े ओह बणदे ने बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटड इह क्वेश्चन होणगे। जिहड़े बच्चे इस पेपर दे लई सीरीयस ने ते इस साल जिहड़ा पेपर है क्रैक करना चाहुंदे ने ते वधिया तैयारी भी है उहनां दी, तां ओह बच्चे इहनां MCQs नूं प्रिपेयर कर सकदे ने लास्ट मोमेंट ते, क्योंकि तुहानूं पता है पेपर दे विच टाइम है जिहड़ा बहुत ही घट बचा है, ठीक है, 2-3 दिन रह गए पेपर दे विच। इस करके जिहड़े बच्चे यह परचेज करना चाहते हैं साढ़े को MCQs बिल्कुल अपने नॉमिनल फीस रखी है, ज़्यादा कोई फीस नहीं रखी। जिहड़े बच्चे जिहड़ा है तैयारी करना चाहते हैं वधिया ढंग दे नाल ते इन्हां MCQs नूं अटैम्प्ट करके जाना चाहते हैं तां ओह बच्चे इन्हां MCQs नूं परचेज कर सकते हैं। किवें परचेज कर सकते हो तुसीं, ठीक है, इत्थे सारी डिटेल दित्ती गई है। वैसे 250 बच्चे ने जिहड़े ओह पूरे हो चुके हैं, बट हुण सारे स्टूडेंट्स नूं जिहड़ा इह डिस्काउंट है दित्ता जाऊगा, यानी जिहड़े बच्चे यह MCQs परचेज करना चाहते हैं हुण तुहानूं 1000 रुपये पे करने की जरूरत नहीं हैगी, तुहानूं सिर्फ और सिर्फ 500 रुपये के जिहड़े यह MCQs ने ओह प्रोवाइड किए जाएंगे साडी तरफ तो। 250 स्टूडेंट्स ने जिहड़े ओह पूरे हो चुके हैं, ठीक है, बट हुण सारिया बच्चों के लिए जिहड़ी फीस है वह कितनी रख दी आपने 500 रुपये, ठीक है, 500 रुपये के जिहड़े MCQs ने प्रोवाइड किए जाएंगे। पेमेंट किवें करोगे तुसीं, गूगल पे फोनपे पेटीएम कर सकते हो इस नंबर के उपर 7009868826। इस नंबर के उपर पेमेंट करने तो बाद तुहाने सेम नंबर वट्सएप है इस उपर अपना जिहड़ा स्क्रीनशॉट है वह शेयर कर देना है, ठीक है, ते नाल मैनशन कर देना है PSSB CDEO MCQs, ठीक है, क्लर्क कम डाटा एंट्री ऑपरेटर MCQs, ठीक है, CCDEO लिख देना MCQs साडी तरफ तो। 1 घंटे के तुहानू जिहड़े MCQs ने वो तुहाडे वट्सएप नंबर के उपर ही शेयर कर दिए जाएंगे ते तुहानू एक टैलीग्राम ग्रुप के ऐड कर दिया जाऊगा जिस दे विच तुहानू वीडियो सोल्यूशन है जिहड़े वो दिए जाएंगे, जिवें करंट अफेयर्स हो गए, मैथ रीजनिंग हो गया, ठीक है, DI हो गया, इस तरह पंजाबी कंपलसरी दी 500 क्वेश्चन हो गए, ठीक है, यह सारे जिहड़े वीडियो सोल्यूशन ने वो तुहानू टैलीग्राम ग्रुप के विच ने जिहड़े वो शेयर किए जाएंगे, ठीक है, इसलिए तुहानू टैलीग्राम ग्रुप के विच अलग तो ऐड कर दिया जाऊगा जिस दे विच तुसीं जुड़ के वीडियो सोल्यूशन भी देख सकते हो। सारी डिटेल दिती गई है, तुसीं अपनी जिहड़ी पेमेंट है वो सेंड कर सकते हो, ठीक है, जिहड़े बच्चे इन्हां MCQs नूं जिहड़ा परचेज करना चाहते हैं वह जल्दी तो जल्दी परचेज कर सकते हैं क्योंकि टाइम घट बचा है, ठीक है, आपने सारे जिहड़े MCQs ने प्रिपेयर भी करके जाने ने, इस करके जिहड़े बच्चे परचेज करना चाहते हैं जल्दी तो जल्दी परचेज करके अपनी जिहड़ी तैयारी है उसनों स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट तुसीं लै सकते हो इन्हां MCQs दा किहड़े सब्जेक्ट के किन्ने किन्ने क्वेश्चन ने, सारे सब्जेक्ट्स के मैनशन इतने किए गए हैं जिन्हां दे नाल VV लिखा हुआ है, इन्हां दा मतलब कि नाल वीडियो सोल्यूशन भी है, ठीक है, यह इसका मतलब है 25 जून में तुहाडा पेपर होने जा रहा है कलर्क कम डाटा एंट्री ऑपरेटर का, इस तों बाद तुहाडा पेपर कलर्क का भी होना है, ठीक है, सेम सिलेबस है उस पेपर के भी तुहानू जिहड़े MCQs ने वो हैल्प करनगे, ठीक है, क्योंकि जिहड़े बच्चों ने कलर्क कम डाटा एंट्री ऑपरेटर का पेपर भरया है उन्होंने कलर्क का भी भरया होगा, PSSB के जो कलर्क की भर्ती निकली सी वह भी पेपर भरया होगा, इस करके उन्होंने बच्चों के लिए भी जिहड़े MCQs ने वो हैल्पफुल होंगे, ठीक है, वह बच्चे भी इन्हें MCQs में जिहड़ा है परचेज कर सकते हैं अगर कलर्क का पेपर देना तुहाने, ठीक है। बाकी सारी डिटेल दिती गई है, तुसीं इत्थे जिहड़ा है देख सकते हो किस सब्जेक्ट के किन्ने किन्ने क्वेश्चन ने, तुसीं अपना जिहड़ा स्क्रीनशॉट लै सकते हो। जिहड़े बच्चे परचेज करना चाहते हैं वह इस नंबर के उपर पेमेंट करके अपना जिहड़ा स्क्रीनशॉट है वह सेंड कर सकते हैं, ठीक है, साडी तरफ तो 1 घंटे के तुहानू MCQs शेयर कर दिए जाएंगे तुहाडे वट्सएप नंबर के उपर। अगर फिर भी कोई डाउट है तो इस नंबर के उपर तुसीं मैसेज करके पूछ सकते हो 7009868826, ठीक है। सो यह अपना सैट नंबर 2 जिस आपने MCQs कवर कर लिए 25, ठीक है, इस तों बाद मिलते हैं आप इस सीरीज़ के सैट नंबर 3 के। सो थैंक यू सो मच, अगर कोई भी डाउट हो किसी भी चीज़ के रिलेटिड कलर्क कम डाटा एंट्री ऑपरेटर पेपर दे नूं लैके तो इस नंबर पर तुसीं
मैसेज करके पूछ सकते हो 7009868826। बाकी एम सी क्यूज की डिटेल आपने मैनशन करती, अगर एम सी क्यूज तुमने परचेज करने ने तो जड़ा है इस नंबर के उपर पेमेंट करके अपना जो रिसिप्ट वगैरह सेंड कर सकते हो, तो एक घंटे असं शेयर कर देंगे सारे एम सी क्यूज। ठीक है, अगर फिर भी होर भी कोई डाउट है तो इस नंबर पर मैसेज करके पूछ सकते हो। ठीक है, इस सैट नंबर 2 के बस इन्ना ही, मिलते हैं आप इस सीरीज़ के सैट नंबर 3 के। सो थैंक यू सो मच।